देखो, सबसे पहले क्या करेंगे, यूट्यूब में गए, ये देखो, ये खाली कभी घर दिखाता है, कभी गाड़ी दिखाता है, कभी घर दिखाता है, कभी गाड़ी दिखाता है, अपना पलंग दिखाता है, लड़का लोग यहाँ चुतिया है दिखता है, ये अपना कमाई बढ़ा रहा है, यही सब दिखाता है, लड़का लोग देख के खुश रहता है, कमेंट देखेगा, देखो बहुत बढ़िया पैसा छाप दिया पूरा, बहुत अच्छा है, देखो पलंग चौकी यही सब दिखा दिखा गुड़ो बना रहा है सब। देखो, सो ब्यूटीफुल मनोज भाई, बहुत सुंदर घर है, वाह वाह। पहले ही कंटेंट अच्छा डालता था, अब खाली इधर उधर अलाय बलाय जो सो, देखो ना अभी क्या कंटेंट अपलोड कर रहा है, कुछ न कुछ ऐसी कुछ न बुढ़ो बना रहा हो। अब देखो, पैसा कमाना सबसे आसान किसमें है, बाप रे, देखो बिग सरप्राइज, अब सब कुछ आसान हो गया, बाप रे, यही सब आदमी देखता है इसका, यूट्यूब यूट्यूब हमें जीने दो। ये देखो, यूट्यूब पूरा पागल हो गया, हो चुका है, यूट्यूब वीडियो वायरल कैसे करें, यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करने का 5 तरीका, यही सब देखो, इसमें खुश रहेगा। यूट्यूब में कुछ तरीका अभी जो बता रहे वही वो तरीका है, देखो सारा कंटेंट है। यहाँ जाना, क्रिएट ए चैनल में आ जाना, नाम लिख देना, जैसे हम लिख देते हैं, मान के चलो यूट्यूब टिप्स, ये चैनल का नाम है मेरा। अब यहाँ से क्रिएट पर क्लिक कर देना, क्या कर रहा है, डिफरेंट नाम डालिए, द नेम कैन नॉट यूज फॉर यूट्यूब चैनल, ट्राई इन डिफरेंट नेम, चलो लिख देते हैं रोशन यूट्यूब टिप्स, ये ले लेगा, गारंटी देते हैं। बन गया यूट्यूब चैनल। अब यहाँ से जाना कस्टमाइज चैनल में, अब कंटिन्यू में जाना, नेक्स्ट कर देना, नेक्स्ट कर देना, नेक्स्ट कर देना, नेक्स्ट कर देना, जनरल में आना, पहले इंडियन ले लेना, फिर चैनल में जाना, यहाँ ले लेना इंडिया, फिर यहाँ कीवर्ड डाल देना जिस यूट्यूब चैनल से तुम्हारा सर्चेज आए। इस समय मनोज दोस्तों ऐसे बताएगा जिसे लग रहा कितना बड़ा हाथी मारना है, कुछ नहीं है इसमें, खाली क्या करना है, जो जिसका तुम वीडियो डालोगे यूट्यूब में उससे रिलेटेड खाली 10 गो कीवर्ड डाल दो बस। जैसे हम यूट्यूब टिप्स डालेंगे तो यूट्यूब टिप्स, हाउ टू ग्रो यूट्यूब चैनल, ठीक है। अब इससे रिलेटेड तुमको डालना है तो रैपिड टैग एक करके, रैपिड टैग एक ये है, एआई टूल्स है। अब यहाँ से यूज टैग पर क्लिक करना, अब यहाँ डाल देना हाउ टू ग्रो यूट्यूब चैनल, आ गया, हाउ टू ग्रो यूट्यूब चैनल, हाउ टू ग्रो यूट्यूब चैनल, हाउ टू ग्रो यूट्यूब चैनल, ये देखो हाउ टू ग्रो डेड यूट्यूब चैनल, ये वाला ठीक है, इसको कॉपी कर लो, तुम्हारा यूट्यूब चैनल का नाम है वो डाल दो, रोशन, हाँ आएगा, हाउ टू गेट व्यू इन यूट्यूब, है ना, हाँ, हाउ टू इंक्रीज सब्सक्राइबर,
है ना। ये हो गया, 10 को कीवर्ड डाल दिया, 10-12 से ज्यादा मत डालना, भर मत देना दम। ठीक है, ऐसे दे रहा है 500 कैरेक्टर तक, तो 500 कैरेक्टर डाल सकते हो। फिर एडवांस ऑप्शन में जाना, देखो लिखा है गूगल एड्स लिंकिंग लिखा हुआ है। अब यहाँ लिंक में चल जाना, यहाँ जैसे लिख देना। अब हमको गूगल एड्स इसमें लिंक करना है। कैसे लिंक करेंगे, यहाँ चल जाना, गूगल एड्स ओपन कर दो, आ जाना, साइन इन में चल जाना। रोशन यूट्यूब टिप्स, वेबसाइट का यूआरएल मांग रहा है, फोन वाला ले लो, इंडिया। अब देखो आ गया ना लिंक यूट्यूब चैनल, यहाँ से भी कर सकते हो, नहीं तो गूगल से भी जा कर सकते हो। तो हम गूगल वाला से बताते हैं, इसको नेक्स्ट कर दो, स्किप स्किप, लीव कैंपेन, ये सब तो बता चुके हैं पहले। देखो नया बना दिए तुम लोग के लिए। बताओ, अच्छा बात है ना, नया बनाओ, दूसरा ईमेल आईडी बनाओ। तुम लोग प्रैक्टिस करने से तो ऐसे भागता है ना रे, जैसे लग रहा है कि तुम डाकू है और हम बेटा पुलिस है। भागो भागो जल्दी, नहीं तो साला प्रैक्टिस करने बोलेगा, एगो निकला नहीं, चल लेता है सब एकदम सीधे। ऐसे प्रैक्टिस करने से भागता है। और जुगनू को जो मिला तो बोलता है हम जाएंगे नहीं उतना दूर। है आ गया। अब यहाँ देखो लिखा हुआ है टूल्स, क्या लिखा है देखो, टूल्स। टूल्स में जाना, शेयर लाइब्रेरी में जाना, क्या लिखा है, यहाँ चल जाना। और क्या लिखा है पढ़ो तो, यहाँ क्लिक करना, यहाँ योर डेटा इनसाइट्स। अच्छा देखते हैं किसमें आता है। नहीं, योर डेटा सोर्स में जाना और गो टू द डेटा मैनेजर में जाना। और यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाएगा यूट्यूब का, देखो आ गया ना यूट्यूब, आ गया ना, यहाँ क्लिक कर देना। अब क्या आया देखो तो, यहाँ क्लिक कर देना। अब आ गया ना तुम्हारा यूट्यूब चैनल, आ गया ना अपने से। अब नेक्स्ट कर देना, और नेक्स्ट कर देना, और नेक्स्ट कर देना, ला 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 ला, हो गया लिंक डन। अब अपना यूट्यूब में आना। अब यहाँ पर देखो गूगल एड्स अकाउंट नंबर मांग रहा है, ये देखो इसका नंबर यहाँ पर दिखता है, ये है इसका नंबर। नंबर को कॉपी करना कंट्रोल सी करके, ला के जिला ला कर पेस्ट कर देना। अब लिख देना रोशन यूट्यूब टिप्स। अब यहाँ से सेव कर देना, और यहाँ से देखो आ गया, देखो आया समझ में सबको। फिर जाना यहाँ से, अब देखो यहाँ पर चैनल आ गया सब, इसमें और 2 4 5 को लिख देना जिससे तुम्हारा चैनल सर्चेज में आए। अब यहाँ पर कुछ नहीं लिखा जाता है, टाइटल में डिस्क्रिप्शन में लिखा जाता है क्या, जो तुम चाहते हो कि हर एक वीडियो मेरा ऑटोमेटिक आ जाए। जैसे मेरा एड्रेस कोचिंग का,
जैसे मेरा मोबाइल नंबर, जैसे मेरा यूट्यूब चैनल का लिंक, जैसे मेरा फेसबुक पेज का लिंक। इधर से भी याद चलाइए। हाँ ठीक तो है। अब ऊपर करिएगा, क्यू से आएगा ये, क्यू से आएगा ये, डब्ल्यू से ये, Q से ये। वो तो आपको धीरे धीरे याद करना पड़ेगा। वो हो जाएगा, 2-3 दिन में हो जाएगा, करिए। तो हम जैसे सिटी सेंटर धनबाद, ये हम चाहते हैं सारे वीडियो में है। तो जो तुम चाहते हो कि मेरा वीडियो हर एक वीडियो में आ जाए, वो यहाँ पर तुमको अपलोड करना पड़ेगा, लिख दे के छोड़ देना होगा। मतलब जो चाहते हो हर एक वीडियो में आ जाए, लेकिन टाइटल डिस्क्रिप्शन ये सब जो होता है ना, वो हर एक बार हर एक वीडियो में डाला जाता है। लेकिन कुछ ऐसा चीज होता है जो हमको बार बार लिखने का जरूरत नहीं, जैसे फेसबुक पेज का लिंक, जैसे यूट्यूब चैनल का लिंक, जैसे कुछ मेरा इंपॉर्टेंट वीडियो, उसका लिंक डाल के हमेशा के लिए छोड़ देंगे कि वो हर एक वीडियो में ऑटोमेटिक आए। जैसे अपलेट मार्केटिंग का लिंक, वो सब डाल के छोड़ देंगे। फिर यहाँ पर तुमको हमेशा याद रखना, अनलिस्ट करके छोड़ना। बाद में वीडियो अपलोड करते समय, हाँ यहाँ पर जो डाल देगा वो हर एक वीडियो में आएगा। तो फिर से जाना वहीं, ऐसे कान कैंसिल करना। हाँ तो उससे क्या हुआ, चैनल तो बन गया। चैनल बनने के बाद ही डाल रहे हैं, देखो तो, जो देखो यहाँ से आया सेटिंग में आ गया। है हाँ क्यू आर है ना, और फिर इधर से आ जाएगा पी ओ आई है ना। समझ में आया? ठीक है। फिर यहाँ पर अनलिस्ट ले लेना। यहाँ पर टैग, जो टैग चाहते हो कि हमारे हर एक वीडियो में आ जाए। जैसे तुम चाहते हो कि सर रोशन यूट्यूब टिप्स, ये मेरे हर एक वीडियो में आ जाए, है ना। यूट्यूब टिप्स एंड ट्रिक्स हर एक वीडियो में आ जाए। यूट्यूब ऐसा एल्गोरिथम अब लगा दिया है ना कि कोई भी यूट्यूबर यूट्यूब के बारे में ज्यादा बता नहीं सकता है। ज्यादा जहां बताएगा उसका चैनल डिलीट हो जाएगा। आप ये नहीं बता सकते हैं कि यूट्यूब से पैसा कैसे कमाए, अब किसी कोई वीडियो नहीं डालता है। जो जो डाला है सबका चैनल डिलीट हुआ है। आप ये सब कौन चाहिए, यूट्यूब से पैसा कैसे कमाए, कोई चैनल है, ये आइडिया है। यूट्यूब में सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाए, ये सब वीडियो कोई डालेगा कहाँ? तो आदमी लिख के सर्च करता है ना। जो पुराना वीडियो तुम बताओ, तुम दूसरे तरीके से थंबनेल्स में वो मत लिखो कि यूट्यूब ने चाहे सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाए। तुम लिख सकते हो तो वहां पर दूसरे तरीके से लिखो कि हाउ टू ग्रो यूट्यूब चैनल ऑर्गेनिक। फिर वहां पर वीडियो में बोलो कि आप सब्सक्राइबर कैसे बढ़ा सकते हैं ऐड के थ्रू। अच्छा वर्ड वर्ड अच्छा अच्छा, मतलब अरे बाप रे बाप। तो यूट्यूब तुमसे ज्यादा तुम्हारे बारे में जानता है। नहीं, तुम सब पकड़ लेगा। चेकिंग प्रोसेस होता है, चेकिंग करेगा। जहां कॉपीराइट कंटेंट आया, उसका कम्युनिटी गाइडलाइन फॉलो नहीं किया, वीडियो अपलोड ही नहीं लेगा। मतलब ऐसा तो तुम तीसरी का गाना डाउनलोड करके यूट्यूब चैनल में डाल लेगा अपना, और बोलेगा कि साला वो देखने आया है। जैसे अपलोड हुआ रे तुरंत कॉपीराइट दे देगा, खत्म। 3 वीडियो जहां अपलोड किया चैनल डिलीट। हाँ, कंटेंट आईडी होता है, जब किसी का गाना उना वीडियो वीडियो डालते हैं ना, तो कंटेंट आईडी होता है। कंटेंट आईडी तुरंत मैच कर जाता है, जैसे कंटेंट आईडी मैच करेगा कॉपीराइट मार देगा। तो गाओ अपने, अपना गाना कहाँ से लाएगा? तो बोलेगा तुम शादी नहीं करे तो सर हम अपना बीवी कहाँ लाएगा, अभी दे दीजिए घुमाएंगे।
कि कोई मतलब हुआ? तुम अपने गाँव अपने शादी करो, अपना बच्चा लाओ, अपने घुमाओ, मना क्या कर रहा है? नहीं, कुछ नहीं, आदमी का एफर्ट होना चाहिए। अभी हम यूट्यूब का कोर्स को बना रहे हैं, मात्र 100 रुपये हम बेचेंगे। हो गया, आधा वीडियो रिलीज ऑडियो कर दिए हैं। खरीदना होगा तुमको। क्या बोले हम? मेरा कोर्स खरीदो ना। हम कहाँ कर रहे, मेरा नहीं खरीदो, एक ही टीचर से पढ़ो। देखो, हाँ, फिर कोई टीचर अगर तुमको एडवांस लेवल का बता रहा है, बहुत ज्यादा एडवांस लेवल का, 50,000 60,000 कोर्स का फी रखा है, 12-20 साल से पढ़ा रहा है, तब उसका अनुभव लो। अब ये टीचर खरीदे ना फेसबुक, 1,30,000 खरीदे हम, पैसा लेंगे बताएंगे 1 लाख 1.5 लाख। फिर यहाँ परमिशन हो गया, तुम चाहते हो कि मेरा यूट्यूब चैनल कोई और मैनेज करे, तो यहाँ पर इनवाइट कर सकते हो। जैसे हमें अपना यूट्यूब चैनल दे दिए परमिशन, रोशन कंप्यूटर 441, तो मेरा यूट्यूब चैनल ये मैनेज कर सकता है। क्या बनाना है? मैनेजर, एडिटर, एडिटर लिमिट, सब्सक्राइब, क्या लेना है? जैसे हम मैनेजर बना देंगे तो मैनेज करेगा पूरा। पढ़ लेना इसमें क्या क्या लिखा हुआ है ना, डन करेंगे। अब कम्युनिटी मोडेड, जैसे नहीं होता है कि तुम गाली दे रहा है यूट्यूब में, नहीं वीडियो में लाए वाला है, तुम जैसे चुतिया बना रहा है तो कमेंट में गाली लिख दिया। गाली दे नहीं सकते तुम लोगों को, खाली बता रहे हैं, है ना, या गाली लिख दिया, नहीं देखा है कि कोई कोई गाली लिख देता है कमेंट में, हटा हट जाए अपने आप। हम एक वीडियो देखते थे यूट्यूब में, तो जैसे ही टाइपिंग कर रही है तो उधर से हम आए, अच्छा बाबू बताओ क्या कर रही है, तो ये बताइए, देखिए हम ए से लिख रहे हैं, क ख ग घ ड़। अब उसको सब कमेंट गाली दे रहा है, साला चुतिया बना रहा है, इससे है इससे, साला इसे को बता देगा, मतलब कुछ बना के डाल दे रहा है। देखो फ्रेंचाइजी लिया हमसे, नाम नहीं बताएंगे, तो यूट्यूब में वीडियो डाला है, हम उसको समझाएं कि ये सब वीडियो क्यों डालते हैं। अब कीबोर्ड में बता रहा है कि देखिए दोस्तों ये कीबोर्ड है, इसमें देखिए दोस्तों कितना बटन होता है, और एक ही वीडियो में 5 बार बोला है। जैसे एक वीडियो डालता ना यूट्यूब में कितने बटन होते थे, एक वीडियो बना दिया देखिए कीबोर्ड के बारे में बताने जा रहा है, और 5 वीडियो डाल दिया कि कीबोर्ड के बारे में कैसे, कौन बटन है कौन, वो देख रहा है कंपेरिजन करके कौन वाला अच्छा जा रहा है। तो यहाँ पर वो डाल सकते हो। लिंक टेक्स्ट मतलब नहीं होता है कि कोई यूट्यूब के कमेंट में लिंक डाल देता है, लाइव चल रहा है तो लिंक डाल देता है, इस पर क्लिक कर दोगे तो कोई लिंक डालेगा ना तो ऑटोमेटिक लिंक हट जाएगा, इस पर टिक लगा दोगे। जैसे कोई लाइव चैटिंग कर, लाइव में बता रहा है, अपना जीवनी बता रहा है कैसे यूट्यूब में आए, जैसे मनोज देव का हर एक वीडियो में बताता है कि हम कितना दुख किए थे, हर एक वीडियो में उसका रहता है, मतलब वो अगर 10 वीडियो अपलोड किया है तो उसका 9 वीडियो में रहता था कि हम गरीब थे अमीर हो गए, हर एक वीडियो में बोलता है। खान सर कभी देखा है बोला है कि हम गरीब थे अमीर हो गए? कभी नहीं। अब यहाँ हो गया, अब यहाँ से क्रिएटर का एक सर्वे का फॉर्म आता है, 7 दिन के बाद एक सर्वे आएगा, आई एग्री, एक क्वेश्चन का कुछ आंसर मांगेगा, दे दो बस, अब नेक्स्ट कर दो, अब हो गया समाप्त। हाँ, है ना, यही है यूट्यूब चैनल बनाने का तरीका, जो कि जो यूट्यूब टिप्स देता है ना वो 100 वीडियो डाल देता है यूट्यूब चैनल कैसे बनाए। अब तुम्हारा वेरीफाई मांग रहा है, अब कस्टमाइज चैनल में जाना। अब यहाँ पर सारा डाला गया, देखो चैनल भी हो गया, एडवांस सेटिंग में कनेक्ट हो गया, देखो लिंक्ड हो गया। अब तुमको डालना पड़ेगा एक यहाँ पर बैनर, एक यहाँ पर लोगो,
लोगो और बैनर बहुत मायने रखता है। लोगो और बैनर अच्छा होना चाहिए। लोगो और बैनर अगर खराब रहेगा तो नहीं चलेगा। लोगो बैनर अच्छा होना चाहिए। तो ये कैनवा से बना के डाल सकते हैं। ये जैसे बनाया है ना, देखो 100 वीडियो रील वाला अपलोड करे 1 घंटा में, देखो ये है ना। ये सब खाली चुतिया बनाते, ये सब का वीडियो कभी गलती से भी मत देखना, ठीक है। ये लोग खाली क्या है ना कि खाली बेवकूफ बनाता है। ये सब जो 1 घंटा में 100 वीडियो बना लोगे ना, उसमें कभी व्यू नहीं जाएगा। ना हुक होता है, ना इमोशन होता है, ना ऑफर होता है, झूठे खाली। हाँ देखो, ईशान शर्मा एगो एक लड़का एजेंसी चलाता है, इसका वीडियो देखना, ही बहुत अच्छा बताता है। मतलब एआई एजेंट के बारे में ये सब अच्छा बताता है। मतलब ये 2 मिनट का रहता है, लेकिन ये अच्छा बताता है। ये सब देखो अच्छा बताता है, एआई एजेंट कैसे बनाए, ये सब ठीक बताएगा। ये सब देखो क्वालिटी देता है, इसलिए व्यू कम है। वीडियो में क्वालिटी रहता है, सीखने के लिए मिलेगा तुमको। है ईशान शर्मा नाम है। हम 2 4 10 को यूट्यूबर का नाम बता देंगे जिसका वीडियो देखना, उससे तुम्हारा दिमाग खुलेगा। हम ये कभी नहीं बोलते कि मेरे भरोसे खाली रहो, थोड़ा तुम भी मेहनत करो, अपना एफर्ट लगाओ, तब नहीं। आज तक सुना है कोई कि कोई कोचिंग वाला उसको तैयारी करा के आईआईटी निकलवा दिया? जो कोचिंग वाला बोला ने कि हम फलना लड़का आईआईटी हम निकलवाएं, उससे दोगला कोई नहीं होता है। ऐसा है तो सभी काहे निकलवा देता है? खुद अपना एफर्ट डालता है। वो रास्ता भलो दिखाता है, हम रास्ता भलो दिखा रहे हैं। तो चलो सब बैठ जाना, अब अपना यूट्यूब चैनल बना के दिखाओ। यूट्यूब चैनल बनाओ, लिंक करो। अभी बताएंगे ना सर, आ रहे हैं। जीएसटी डाला है? जीएसटी नंबर या कुछ भी, जीएसटी या कोई सरकारी पेपर? तो नहीं रहेगा तो नहीं होगा। मोबाइल नंबर में अगर नहीं वेरीफाई हुआ तो तुमको कुछ पेपर देना होगा। उस कनेक्ट हो जाएगा, लेकिन वो डालना होगा तुम्हें। तुम्हारे पास जिस नंबर का तुम अपलोड करना चाह रहे हो, उसका एक लीगल डॉक्यूमेंट होना चाहिए। वो कोयला का बिजनेसमैन है, वो हमको करवा रहा था हमसे, हम नहीं किए। खाली बोल रहा है मेरा नंबर वेरीफाई करवा दीजिए, बस हो गया। हम बोले सर आपको ऐसा पेपर दीजिए जिसमें आपका नंबर, उस पेपर में उसका नंबर होना चाहिए, अब ये तभी होगा। चलो बाबू, 10 बजे वाला जिसका हो गया है छोड़ दो। इसमें क्या अपलोड करें? चलो चलो बाबू, तुम लोग का कौन सा कोर्स है? अच्छा, अच्छी तुम अपना कुछ भी लगा। हाँ, वो तो अलग चीज होगा, लेकिन तुम अपना वीडियो का अपलोड करो। हाँ, वो बताएंगे बिना यूट्यूब चैनल। चलो पढ़ा दो वीडियो पूरा पूरा देखो, कंप्यूटर इंस्टीट्यूट का वेबसाइट आया है, उसको कंप्यूटर इंस्टीट्यूट का वेबसाइट।
अब हमारे मुंह से डेली सुनेगा कि गूगल वेबसाइट आया, तीन वेबसाइट आया, डेली आएगा। ऐड चालू कर दिया। देखिए अगर आप वेबसाइट बनाइएगा तो आपको फायदा बताएगा। चलिए बताइए, अपने मन जैसा कर रहे हैं, मत क्या करें, समझाइए। चलिए अभी बाद में हम आएंगे, बाद में आएंगे, बाद में चलो बनाओ, चलो बैठ जाओ तुम कभी बोलता हमको हॉस्पिटल जाना है, कभी बोलता मेरा बुआ है, तुम हर एक दिन बहाना बनाता। प्रीवियस क्लास तुमने बोला था हॉस्पिटल जा रहे हो। हम देख लेंगे। ए जुगनूलाल, उठो पहले वहाँ। फिर उसमें बात करने का अभी फेसबुक एडमिन बहुत सारा चीज पे एडवांस सिखा रही है, बेसिक सारा एडवांस आपको सब इंफॉर्मेशन वगैरह सब पता है। आप सर आप लोग 8 बजे अभी पीडीएफ में लिया क्या? शाम में 6:30 अमीन बोलता था ना कि हम जॉब ले रहे हैं और करते करते 1 किलो का तो ये 1 किलो का
ठीक है। हम जितना वीडियो अपलोड नहीं हुआ था वीडियो रिकॉर्ड कर दो जी सर। अपलोड नहीं हुआ था ठीक। चलो तुमको पेंट बना देगा। तो पिछले क्लास प्रैक्टिस हो चुका था कि नहीं हुए थे? लेकिन सर ये पेंट में दिक्कत हो प्रैक्टिस कहां से होगा? वीडियो डालना ही है। वीडियो के भरोसे में कितना दिन रहिएगा जी? यहाँ तो बताया था आप लोग को प्रैक्टिस करने के लिए बैठा दिए थे। टाइम नहीं था तो हम चल गए प्रैक्टिस नहीं रहेगा तो प्रैक्टिस कैसे करेगा? वीडियो भरोसे एडमिशन कराया नहीं वो बात हम एडमिशन कराने से बोले थे क्या तुमको वीडियो देंगे नहीं सर हम रिकॉर्ड करेंगे इसके लिए ठीक वीडियो बना के रिकॉर्ड करके डाल देना इन लोगों के सामने। उस दिन डाले थे लेकिन आया नहीं और शॉर्टकट चीजें कभी मत करना जैसे क्लोज कर देते हैं यहाँ से ओपन कर देते हैं। तो क्लास फिर से रिपीट कर दें अच्छा रहेगा क्या आगे से? हाँ ठीक अब आ रहे ठीक। तो फिर से चलिए रिपीट कर देते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे वीडियो को इंपोर्ट करेंगे। क्या करेंगे इंपोर्ट करेंगे। तो इंपोर्ट कैसे करते हैं यहाँ पे इंपोर्ट का ऑप्शन दिए हुए हैं इस पर जैसे क्लिक करेंगे ये हमारा फोल्डर ओपन हो गया। तो यहाँ से कोई सा भी एक वीडियो ले लेते हैं यहाँ से डाउनलोड कर जाके 9 वर्जन आपको दे देंगे फ्री में बट 14 वाला नहीं दे पाएंगे। हाँ क्योंकि 14 वाला बाय किए हुए सर। तो ये ले लेते हैं और कुछ एक कंट्रोल के साथ ये और यहाँ से ओपन। ये 9 वाला है या ये 14 है फिर 9 वाला इसमें जो जो प्रोसेस है अपडेट वो उसमें नहीं है। तो यहाँ से दोनों वीडियो को ले लेते हैं एक साथ इसको सेलेक्ट किए और यहाँ से लेके आ गए दोनों यहाँ से रख दिए इसको क्लोज कर रहे थे। और ये जो रेड कलर का ये इसको क्या बोलते हैं प्ले हेड। क्या प्ले हेड। अब क्या करना है इसमें ऑडियो भी है। क्या है ऑडियो भी है। तो क्या करेंगे इसको डिटेल्स करेंगे। कभी कभी सर वीडियो शूट करते हैं उसमें क्या आते हैं नॉइस आ जाते हैं तो उसको तो हमको क्या करना है नॉइस को रिमूव भी तो करना है ताकि क्लियर आवाज आए ठीक। तो उसको कैसे करेंगे नॉइस रिमूव तो प्रोसेस देखेंगे। तो सबसे पहले हमको ऑडियो को वीडियो क्लिप से हटाना है मतलब हटाना नहीं है मतलब कि इसको डिटेच करना है तो अलग अलग करना जैसे लिंक से अनलिंक करना है। तो ये हमारे ये दोनों आपस में लिंक है ऑडियो भी और वीडियो भी। तो क्या करेंगे वीडियो क्लिप को सिलेक्ट करेंगे और राइट क्लिक करेंगे। क्या किए राइट क्लिक और यहाँ से क्या कौन सा ऑप्शन चूज करेंगे डिटेच ऑडियो। डिटेच ऑडियो कर दी। अब ये अलग
ट्रैक पे है और ये अलग ट्रैक पे है। ठीक, ये देखिए, ये जो हमारे आंख का आइकन है, ये इससे क्या पता चलता है, ये हमारे वीडियो ट्रैक है। और जिसमें आंख का आइकन नहीं है वो क्या है, ऑडियो ट्रैक है। ठीक, तो इसको पकड़ के क्या जाएंगे, सबसे पहले क्या करना है, एक्सपोर्ट करना है। किसको एक्सपोर्ट करना है, ऑडियो को। तो ना नॉइस रिमूव करेंगे, तो यहाँ पे जाएंगे कहाँ, एक्सपोर्ट का ऑप्शन पे, ये। ठीक, तो यहाँ से क्या चूज करेंगे, MP3 या फिर MP4। यहाँ से क्या चूज करेंगे, MP4। यहाँ से MP3 से क्या चूज करेंगे, ये देखिए MP3 चूज कर लिया। और यहाँ से हम लोग टाइटल टाइटल से क्या कर सकते हैं, हम लोग नेम चेंज कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ से कुछ रख देते हैं, सिर्फ वेबसाइट ही रख देते हैं, ये वेबसाइट रख दें ताकि हमको पता चले कि इस नाम से हम लोग एक्सपोर्ट किए हुए हैं। ठीक, अब हमको एक्सपोर्ट कहाँ करना है, उसका भी तो लोकेशन होना चाहिए। तो क्या करेंगे, लोकेशन फाइंड करेंगे। तो कैसे करते हैं, ये जो हमारे फोल्डर का आइकन है इस पर क्लिक करेंगे, सिंगल क्लिक, सिर्फ सिंगल क्लिक। यहाँ से हम लोग क्या लेंगे, डाउनलोड। क्या ले लेते हैं, नॉर्मली डाउनलोड, क्योंकि उसमें क्या लिए हुए थे, डेस्कटॉप। हम लोग क्या ले लिए, डाउनलोड। यहाँ से डाउनलोड ले लेते हैं और इस पर सेलेक्ट फोल्डर पर क्लिक करते हैं। ठीक, कभी कभी ऐसे होता है कि हमारे इस तरह का हाइड हो जाता है। ठीक, ये हमारा जो विंडो का पैनल अभी खोले वो कभी कभी नीचे में रहता है। इसको क्या करेंगे, इसको हल्का यहाँ से पकड़ के ऊपर की ओर लेके जाएंगे। क्यों क्यों लेके गए, क्योंकि हमारा एक्सपोर्ट का ऑप्शन नजर नहीं आ रहे थे। तो क्या करेंगे, सिंपल इस पे क्लिक कर देंगे एक्सपोर्ट पे, ये एक्सपोर्ट हो गया। ठीक, हो गया। अब कहाँ किया एक्सपोर्ट, डाउनलोड पे। कहाँ किया, डाउनलोड पे। तो हमको क्या करना था, उसका नॉइस को रिमूव करना था। तो नॉइस को अगर ऑडिशन से रिमूव करें तो काफी टाइम ले लेते हैं, बट हमको जल्दी करना है एआई के थ्रू। तो एआई का नाम क्या है, पता है, उस टाइम बताए थे, याद है, नहीं, हाँ, एआई का नाम नहीं आता, चलो बता देते। तो देखिए, अभी ध्यान से देखिए, यहाँ से जाते हैं क्या, यहाँ से लेंगे क्या, एडोबी, एडोबी पॉडकास्ट। क्या, एडोबी पॉडकास्ट, ये फर्स्ट वेबसाइट पे क्लिक करेंगे। देखिए, ये यहाँ से आएंगे नीचे स्क्रॉल करते हुए, यहाँ पे क्या करेंगे, हमको क्या करना है, नॉइस को इनहेंस करना, मतलब उसका हटाना है नॉइस को। तो क्या करेंगे, यहाँ स्टार्ट इनहेंस पे क्लिक करेंगे। ये इस तरह करके एक वेबसाइट खोल के दे दी फिर से। अब क्या करेंगे, यहाँ से एक फाइल को चूज करना, कौन सा फाइल चूज करना, जो एक्सपोर्ट किए थे। यहाँ से चूज फाइल का ऑप्शन दिए, यहाँ से क्लिक कर दिए, कहाँ किए थे एक्सपोर्ट, डाउनलोड पे। तो यहाँ से डाउनलोड पे जाएंगे, ये हमारे MP3 नेम से, ये वेबसाइट के नाम से है। अब इसको ओपन करेंगे, यहाँ से ओपन किए, एक कुछ देर के बाद हमको इनहेंस करके दे देंगे, नॉइस हटा के। वेट कीजिए थोड़ा सा। यहाँ से फिर क्या करेंगे, इसको आप लोग सुन भी सकते हैं और इसको सीधा डाउनलोड भी कर सकते हैं। पहले सुन के देखते हैं, पहले किस तरह थे और अब किस तरह है, बना के देखिए। इसका साउंड थोड़ा बढ़ा लेते हैं। देखिए, अब इसको, ये उसको लगा कि ये पूरा नॉइस है तो वो पूरा खत्म कर दे। तो उससे अच्छा कि सर का कुछ वीडियो देख लेते हैं, तब पता चलेगा। तो विंडो प्लस इसे इसका फोल्डर ओपन कर लेते हैं, कुछ सर का वीडियो देख लेते हैं। ये देख लेते हैं। होता है कि आपका बिल, लेकिन वहां पर एक प्रॉब्लम होता है कि ऑनलाइन ले कैसे जाए, क्या मेरा तरीका होगा जिससे ये तो ऑलरेडी एडिट है।
अच्छा इसमें नहीं है तो छोड़िए, इस तरह तो समझ तो आ गया हुआ, समझ गए, तो इस तरह करके हम लोग हटा सकते हैं, ठीक। हाँ क्या, राइट क्लिक करके इसको, और तो हाँ उसको डाउनलोड करेंगे और यहाँ से क्या करेंगे, फिर इंपोर्ट करेंगे, क्या करेंगे, इंपोर्ट करेंगे, यहाँ से इंपोर्ट करेंगे, ये देखिए, सॉरी वो डाउनलोड नहीं है, इससे जाएंगे यहाँ से डाउनलोड कर लेते हैं, तो यहाँ से फिर फिल्मोरा में आएंगे, यहाँ से ये डाउनलोड हो गई है, इनहेंस करके देखिए, वेबसाइट इनहेंस, देखिए ये इसको सेलेक्ट करके ओपन करते हैं, ये देखिए ये, और इसको डायरेक्ट यहाँ से ड्रैग करके लेके आएंगे ये ऑडियो ट्रैक पे, ठीक। और जो जिस पे नॉइस थे उसको रिमूव कर देंगे, और दूसरा जो डाउनलोड किए नॉइस को रिमूव करके उसको लगा देंगे, फिक्स कर देंगे, ठीक। तो ये थे हमारे जिसपे नॉइस थे वो, तो इसको सिंपल डिलीट बटन से डिलीट कर दिए, ठीक। बट इसमें क्या हो गया कि हमारा एक एक्स्ट्रा लेयर हो गया, क्या हो गया, एक्स्ट्रा लेयर, ठीक। ये देखिए ये तो खाली लेयर है, तो इसको कोई जरूरत नहीं है, ठीक। तो क्या करना है, इसको भी हटा देना है, तो कैसे करेंगे, देखिएगा ये हमारे लेयर का आइकन है, इस पर क्या करेंगे, राइट क्लिक, राइट क्लिक किए तो खाली लेयर को क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, एम्प्टी, तो क्या करेंगे, डिलीट एम्प्टी ट्रैक किए, तो हटा दिया, देखिए सिर्फ हमारे पास कितना है, 2 ही लेयर है। और ऐड कैसे करते हैं हम, बाय द वे हमको यहाँ से एक वीडियो और हमको ऐड करना था, ठीक है, इसके ऊपर रखना है, ठीक, नॉर्मली दिखाने के लिए, जैसे कि अभी सर का वीडियो देख रहे थे, ये देखिए यहाँ से कुछ तो वीडियो क्लिप यहाँ देखिए सर है, फिर यहाँ से क्या है, एक ये दूसरा वीडियो क्लिप ऐड है, ये देखिए यहाँ ये, तो हमको और एक्स्ट्रा वीडियो भी चाहिए वहाँ पे ऐड करना है, ठीक। तो कैसे करेंगे, तो उसके लिए फिर से फिल्मोर में जाते हैं, यहाँ पे एक दूसरा चाहिए, तो क्या करेंगे, इसको लेके आएंगे यहाँ, इसको यहाँ से ऐसे। बट कभी कभी ऐसा होता है कि हमारे पास अभी फिलहाल वीडियो ट्रैक खत्म हो गए, देखिए कुछ शो कर रहे हैं एक्स्ट्रा खाली में नहीं, तो क्या करेंगे, इस यहाँ पे जाएंगे, फिर से क्या करेंगे, अब क्या लेना है, वीडियो ट्रैक, राइट क्लिक किया, क्या किया, राइट क्लिक, यहाँ पे गए और राइट क्लिक किया, और यहाँ से वीडियो ट्रैक ले लिया, ठीक। यहाँ पे एक खाली वीडियो ट्रैक दे दिया, ठीक है। तो फिर से एक इसी को ले लेते हैं समझने के लिए, देखिए ओ इसमें लेके रख दिया, ठीक। अब यहाँ से अब देखिए ये दोनों जगह प्ले हो रही है, इस तरह करके हम लोग मल्टीपल ऑडियो ट्रैक और वीडियो ट्रैक भी ले सकते हैं। चलिए ऑडियो ट्रैक कैसे लेते हैं उसको भी समझ लिए, यहाँ से एक फिर से राइट क्लिक किया, और यहाँ से क्या लेना हमको, ऑडियो ट्रैक, देखिए यहाँ पे ऑडियो ट्रैक पे जाके यहाँ से यहाँ से राइट क्लिक, और यहाँ से ऑडियो ट्रैक, देखिए ऑडियो ट्रैक, ये एक्स्ट्रा एक ऑडियो ट्रैक दे दिए। ऑडियो ट्रैक तब हम लोग लेते हैं जब हमको साउंड इफेक्ट्स लगाना हो तब, जैसे कि इसमें देखिए इसमें साउंड इफेक्ट का यूज हुआ है, इसका साउंड हल्का कम कर लेते हैं, उसको कट कट करके आवाज दी, तो उसमें साउंड इफेक्ट यूज हुआ है, बट इसमें भी हमको क्या करना है, साउंड इफेक्ट का यूज करना है। तो साउंड इफेक्ट यूज करने के लिए दूसरा वीडियो क्लिप डाउनलोड करते हैं, तब पता चलेगा, इसको डिलीट कर देते हैं, इसको भी डिलीट कर देते हैं, चले लेते हैं, क्या सर्च करेंगे, वेबसाइट का नाम बताए थे कहाँ से हम लोग वीडियो डाउनलोड करते हैं, वीडियो पिक्सल से, कहाँ से, वीडियो पिक्सल, वो तो सिर्फ यूट्यूब के लिए, यूट्यूब वाला वीडियो को कॉपी करते हैं और उसमें करते हैं फिर जैन यूट्यूब से भी, यहाँ से हम लोग क्या करते हैं, जैसे वीडियो पिक्सल सर्च करते हैं, सर्च कर लेते हैं, रेन विथ थंडर है, जो कि ये वर्षा के साथ क्या बिजली भी कड़कना चाहिए। तो सबसे पहले एक वीडियो क्लिप लेते हैं, पहले एक बादल गरजने वाला, बट इसमें ऑडियो क्लिप नहीं है,
डाउनलोड कर लेते हैं। हो गया इसको। फिर एक घर का सीन होना चाहिए, नाइट वाला। इसको ले लेते हैं। तो इसको इंपोर्ट करेंगे। ये दोनों थे, इसको दोनों को शिफ्ट के साथ सेलेक्ट किया। किसके साथ? शिफ्ट के साथ। अब यहाँ से ओपन कर देते हैं। ये देखिए इसको, नो, ये तो नहीं चाहिए था, इसको डिलीट करते हैं नॉर्मल डिलीट बटन से। इसको सबसे पहले देख लेते हैं वीडियो क्लिप कौन सा चाहिए हमको। ये नहीं चाहिए, सबसे पहले ये वाला हमको चाहिए। जब भी आप लोग मूवीज में देखिएगा, सबसे पहले घर दिखाता है या फिर बिजली का कड़क दिखाता है, सबसे पहले बिजली वाला कड़क। ठीक, तो सबसे पहले क्या लिया, बिजली कड़कने वाला सीन ले लिए। ठीक, इसका फिर हम लोग घर का शो करेंगे। तो फिर यहाँ से घर का सीन ले लेते हैं। कुछ प्रॉब्लम है क्या? मैं हो गया, ठीक है। तो ले लिए, देखिएगा इसमें। इसको प्ले करके देख लेते हैं। यहाँ से हम लोग प्ले बटन से प्ले करते हैं। देखिए इसमें ऑडियो क्लिप नहीं है, जो कि हम लोग क्या बोलते हैं उसको, साउंड इफेक्ट। तो इसमें साउंड इफेक्ट हम लोग को लगाना है। ज्यादा मत बताना। जी सर। आज 5-6 पॉइंट लो, प्रैक्टिस करना। सर लास्ट पॉइंट है खाली, इसको इफेक्ट पे और सर। उसके बाद फिर इन लोगों को देता है, उसके बाद चेक करोगे, हमको दिखाओगे। जी सर। बस अब क्या यहाँ से हमको क्या लाना था, साउंड इफेक्ट इसमें लगाना है। साउंड इफेक्ट क्योंकि इसमें हमारे साउंड इफेक्ट्स नहीं है, तो कहाँ से हम लोग साउंड इफेक्ट डाउनलोड करते हैं? मिक्स किट से। कहाँ से? मिक्स किट। तो क्रोम ब्राउज़र में जाएंगे और यहाँ से क्या सर्च करेंगे, मिक्स किट। ये देख, यहाँ से MIXKIT, यहाँ से ये पहला वेबसाइट पे विजिट करेंगे। ये ओपन हो गया। यहाँ से हमको क्या करना है, सर्च करना। सॉरी, इसको क्लोज कर देते हैं। यहाँ से हमको क्या सर्च करना है, किस चीज का, साउंड इफेक्ट। किस किस चीज का, बिजली का ना, तो उसको क्या बोलते हैं, थंडर। तो THUNDER, थंडर। इसको सर्च कर लेते हैं। तो यहाँ से क्या है, देखिए यहाँ पे हमारे क्या सेलेक्ट है, वीडियोस। क्या सेलेक्ट है, वीडियोस। तो हमको क्या चाहिए, साउंड इफेक्ट। तो क्या चूज करेंगे यहाँ से, साउंड इफेक्ट्स। यहाँ से फिर से सर्च करेंगे, THUNDE, सॉरी, थंडर। यहाँ से जो अच्छा लगे उसको चूज कर लेते हैं। प्ले करके सबसे पहले तो देखेंगे। ये काफी सही लग रहा है। ठीक, तो ऐसे हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं। ये प्रोसेस हो रहा है, ये डाउनलोड भी हो गया। अब क्या, कहाँ पे जाएंगे, फिल्मोरा पे। ठीक, तो यहाँ से फिल्मोरा फिर से ओपन कर लेते हैं। फिर से क्या करेंगे, इसको इंपोर्ट करेंगे। यहाँ से डबल क्लिक किए, यहाँ से जो डाउनलोड किए थे उसको ले लेते हैं और यहाँ से सिंपल ओपन पे क्लिक करके ले लेते हैं। ये हमारा कौन सा था, ये मिक्स किट से डाउनलोड किए थे। ये देखिए यही थे। ठीक, अब क्या करना है, इसको किस पे लेके आना है, ऑडियो ट्रैक पे। तो ऑडियो ट्रैक पे कैसे लेके आते हैं, इसको पकड़ के यहाँ से ड्रैग कर देते हैं और देखिए यहाँ पे आ गए। यहाँ से देखिए आ गए। हाँ सर, बात करिए ना संतोष जी का, जो नंबर भेजे हैं ना। बट इसमें एक प्रॉब्लम क्रिएट हो गया। क्या क्रिएट हो नहीं, गया, अभी जैसे हम ड्रैग किया तो क्या हो गया, तुरंत ही। हमारा वीडियो क्लिप बोलेंगे ठीक है, पीछे की ओर सरक के चले गए। देखिए ये प्रॉब्लम इसलिए क्रिएट हो गया क्योंकि हमारा जो आइकन है वो लिंक पे है। देखिए ये हमारे आइकन क्या है, लिंक पे है। तो इसको क्या, सबसे पहले क्या करेंगे, ऑफ कर लेते हैं। अब इसको अब सही करेंगे। इसको इसको सही करेंगे। तो हमारे यहाँ पे कुछ ट्रैक्स हमारे बेकार के हैं, क्या खाली है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले डिलीट करके हटा देते हैं। तो राइट क्लिक करेंगे, ऐसे जाके राइट क्लिक करेंगे, ये हटा दें। अब इसको अरेंज करेंगे। इसे देखिए,
इसको अभी अब सही लग रहा है, क्योंकि पहले वाला क्लिप पे हमारे पास क्या नहीं थे, ऑडियो, तो वहां से कहां से लाए, मिक्स किट से। तो जिस पे अगर हमको साउंड इफेक्ट डालना हो या कुछ भी ग्रीन स्क्रीन हो, आगे क्लास में बताएंगे, तो उस तरह हम लोग यूज कर सकते हैं दूसरा वेबसाइट का यूज करके। इसको बट क्या था बट दूसरा क्लिप में क्या थे कि वो ऑलरेडी साउंड इफेक्ट दिए हुए थे, ठीक। तो जब अगर किसी भी वीडियो क्लिप पे ना हो, तो हम लोग इस तरह करके हम लोग यूज करके एक वीडियो क्रिएट करके अच्छा तरीके से बना सकते हैं। तो इसको प्रैक्टिस कीजिए, किनको किनको समझ में नहीं आया बताइए, नहीं तो फिर से रिपीट कर रहे हैं। हाँ, वो लिंक का ऑप्शन, ये वाले थे, ये वाले, ये इसको हमेशा ऑफ रखिए, ये, ठीक। बैठिए। नहीं मैम, छोड़ कैसे देंगे मैम, कहीं एक बार बेटी का एडमिशन करवाने के लिए भेजे थे। तो आप लोग भोपाल हाँ, में अभी भेजिए।